नमस्कार दोस्तों। आज हम लेकर आए हैं आपके लिए D2H का DD3 वाला जो कार्ड होता है। इसमें साउंड प्रॉब्लम अक्सर आया करता है। कहीं पे वीडियो तो आती है लेकिन साउंड नहीं आता है। ऐसा क्यों होता है? तो इसके लिए कौन सी आईसी है, कहाँ पे वोल्टेज चेक करना है, आज हम समझेंगे इस वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं। इस आईसी को समझेंगे। ये ये साउंड वाली आईसी है। दिखाई दे। पहले हमें इस रजिस्टर पे और इस रजिस्टर पे हमें वोल्टेज चेक करना है दोनों पे। यहाँ पे हमें 15 वोल्ट मिलना चाहिए और यहाँ पे भी 15 वोल्ट मिलना चाहिए। यहाँ पे 15 वोल्ट मिलना चाहिए और यहाँ पे 7 वोल्ट मिलना चाहिए। तो 15 वोल्ट है, उसके अपोजिट 7 वोल्ट मिलना चाहिए हमें, जो कन्वर्ट होके हमें 7 वोल्ट देता है। और ये 7 वोल्ट हमें इस लेग पे मिलना चाहिए आईसी के। चलिए आपकी वीडियो लास्ट तक देखें ताकि पूरा समझते समझ में हैं आए। कि ये वीडियो आपको बहुत ही हेल्पफुल रहेगा। यहाँ से 15 वोल्ट मिलेंगे, यहाँ से 15 वोल्ट मिलेंगे, यहाँ से लेकर फिर यहाँ पे 15 वोल्ट आएंगे और यहाँ 7 वोल्ट आएंगे। इस दोनों को चेक करना है हमें। ये लाइन यहाँ पे इस लेग पे आती है, यहाँ पे 7। अगर फिर भी ये प्रॉब्लम चेक करने के बाद अगर कोई खराब है तो उसको चेंज करना है। फिर भी ये प्रॉब्लम वोल्टेज सही आ रहा है तो हमें उस आईसी को चेंज करना है। सारी प्रॉब्लम खत्म हो जाएगी। यहाँ से आईसी की पिन नंबर 3 पे सिग्नल आउटपुट होता है। यहाँ पे हमें कैपेसिटी चेक करना है और ये दो कैपेसिटर है, उसको भी चेंज करके देखना है। 100% आपका फॉल्ट सोल्व हो जाएगा। अगर एक पे आती है, एक पे नहीं आता है साउंड, तो इस दोनों को हमें टच करना है साथ में। यहाँ से लेकर एक जंपर करना है। अगर एक रेड वाला में आता है साउंड और इसमें नहीं आता है तो उसको हमें यहाँ से लेकर यहाँ तक जंपर कर देना है, दोनों में कॉमन हो जाएगा। हमें वोल्टेज सही तरह से हमें वोल्टेज चेक करना है और बाद में अगर वोल्टेज सही आता है तो ये कैपेसिटर को दोनों को चेंज करना है। अगर फिर भी प्रॉब्लम आता है तो इस आईसी को पूरा चेंज कर देना है। थैंक यू। ये वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। ऐसा वीडियो हमारे टेक वर्ड चैनल में मिलता रहेगा, तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें।